मछली कर लीजिए कैमरा। ये कौन सा मछली है? ढूंढ ढूंढ रहा है, वो क्या होता है? मछली है। नहीं, एक किलो हो जाएगा नहीं? 2-3 पाव लगा होगा, 1 किलो नहीं होगा। कहाँ पर रहते हो? यहीं पर। मतलब यही दिन भर में वही काम रहता है क्या? यही करते रहे? और काम भी करते हैं, ये सब काम हम लोग का नहीं है। इसमें से रोजी रोटी नहीं चलेगा नहीं? वो कभी कभार चलता है नहीं? बस हफ्ता में 1-2 बार नहीं?